ठीक है। दोस्तों, देखिए डॉक्टर साहब द्वारा दर्द का इलाज किया जा रहा है। ठीक है। कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट द्वारा। डॉक्टर साहब एक्सपर्ट आदमी हैं और इनके लिए शरीर। कमेंट जरूर करें। गुड, बेटर, क्या? बेस्ट या एक्सीलेंट। तुम ठीक हो? देखिए, ठीक है। इनके इलाज का तरीका भी गजब है। देखिए, अब देखिए।